આણંદની સાથે સાથે ગુજરાત આખું અહીંયા છે અત્યારે, અને હું ગુજરાતીમાં જ બોલીશ. મિલેટ ઘણા બધા લોકો એવા હશે, કેટલા લોકો એવા છે કે જેણે ફર્સ્ટ ટાઈમ મિલેટ સાંભળ્યું છે? ફર્સ્ટ ટાઈમ છેલ્લા અઠવાડિયામાં મિલેટ, ઓકે, થેન્ક યુ વેરી મચ. એનો મતલબ એવો છે કે 70% પીપલ એવા છે કે જેણે મિલેટ વસ્તુ જ પહેલી વાર સાંભળી. અંગ્રેજીમાં મિલેટ એટલે બાજરો લખેલું છે. અંગ્રેજી ડિક્શનરીમાં તમે જુઓ કે મિલેટનું ગુજરાતી શું થાય તો ખરેખર બાજરો છે, પણ ખરેખર મિલેટ એટલે બાજરો નથી, સિરિધાન્ય અલગ વસ્તુ છે. મને ખબર છે કે તમે બધા જ અને આપણે બધા જ સાહેબને સાંભળવા આવ્યા છીએ, એટલે હું બિલકુલ તમારો વધારે ટાઈમ નહીં લઉં. પરંતુ ગુજરાતી આપણી ભાષા છે, અને ઘણી વખત સાહેબના હિન્દીના શબ્દો ક્યારેક આપણને ટચ ન થાય તો બે ચાર વસ્તુ મારે તમને વાત કરવી છે. મુખ્યત્વે પાંચ સિરિધાન્યના મિલેટ છે એ બુકમાં છે, હવે તો ગુજરાતી બુકમાં પણ છે. પ્રશ્ન એ હતો કે સાહેબ મિલેટ લઈ તો લીધા, બે મહિનાથી ઘરે છે, પણ રાંધવા કેવી રીતે? હવે રેસીપી બુક પણ છે. મિલેટ ગુજરાતમાં મળે ક્યાં? મીઠું મિલેટ જેવા ઘણા બધા લોકોએ સ્ટાર્ટઅપ કરેલું છે, અને હવે અમે બધા જ એક એક વીઘામાં મિલેટ વાવી રહ્યા છીએ. એટલે બે વર્ષમાં ગુજરાતમાં ઘઉંની જેમ મિલેટ મળશે. તમારા પ્રશ્ન હતા ને કે મિલેટ વાવવા કેમ, ઉગાડવા કેમ, તો એના માટે પણ ખદરવલી સાહેબ પાસે સમય માંગેલો છે. છેલ્લે ખેડૂતો માટે પણ સાહેબ બોલવાના છે કે મિલેટની ખેતી કઈ રીતે કરવી, અને એના માટે હૈદરાબાદથી જ્યાંથી અમે મિલેટ મગાવીએ છીએ બે વર્ષથી જે ખાઈએ છીએ, એ ચંદ્રકાંતજી પણ અહીંયા આપણી વચ્ચે છે, એને સોમને મંગળ અમે અમદાવાદમાં ખેડૂતો સાથે બેસાડવાના છીએ, અને તમારા સુધી બધા અમે મેસેજ પહોંચાડવાના છીએ. એને લાસ્ટ છેલ્લી મિનિટ, મુખ્યત્વે જે પહેલા સેશનમાં સાહેબે વાત કરી કે બીમારીનું કારણ શું છે એ જાણવું પડશે, આપણે આપણા ડોક્ટર બનવું પડશે, આપણી જીવનશૈલી, ખોરાક, પ્રકૃતિ, પાણી બધું જ ચેન્જ થઈ ગયું છે, એને સુધારવું પડશે, અને ત્યારબાદ આપણા ખોરાકમાં પુરાતન વિસરાયેલા ઝીણા પાંચ અનાજ જેને આપણે કોદરી, કાંગ, સામો, બંટી, બાવટો, રાગી, પ્રોસો, છેના, આ બધા ગુજરાતી નામો છે, બધી જ વસ્તુ બે વર્ષથી અમે લોકો આ આણંદની ટીમ, અમદાવાદની ટીમ, રાજકોટની ટીમ મળીને કામ કરી રહી છે, અને બધી જ ઝીણી ઝીણી ડિટેલ આપણા સુધી 6 મહિનામાં આવી જશે. બે ઇમ્બેલેન્સની સાહેબે વાત કરી, જે વાત કરું છું સાહેબે હિન્દીમાં વાત કરી, એમાં સૌથી પહેલી જ વાત કરી સાહેબે ગ્લુકોઝ ઇમ્બેલેન્સ. આપણા બ્લડમાં ગ્લુકોઝનું ઇમ્બેલેન્સ થાય છે. ઘઉં ચોખાની અંદર કાર્બોહાઈડ્રેટ એટલે કે શર્કરાનું આગલું સ્વરૂપ છે, જેને કારણે આપણા બ્લડમાં ગ્લુકોઝ એક ધારું વધવા માંડે છે. એટલા માટે ઘઉં, ચોખા, દૂધ અને એવી કાર્બોહાઈડ્રેટવાળી વસ્તુની ના પાડે છે સાહેબ. બીજું ઇમ્બેલેન્સની સાહેબે વાત કરી તે છે માઇક્રોબાયોટા. આપણા આંતરડામાં સૂક્ષ્મ જીવાણુ છે જેનું વજન કેટલું છે ખબર છે? ધ માઇક્રોબાયોમ ઇન અવર ઇન્ટેસ્ટિનલ ગટ્સ 1.4 kg. 1.4 કિલો નાના નાના જીવડા ગુજરાતીમાં જેને કહેવાય માઇક્રોબાયોટા, 1.4 kg, વિચ ઇઝ ઇક્વિવેલન્ટ ટુ ધ વેઇટ ઓફ અવર બ્રેન. સો ધીસ ઇઝ સેકન્ડ બ્રેન. સાહેબનું કેવું છે કે માઇક્રોબાયોટા ઇઝ અ સેકન્ડ બ્રેન વિચ રેગ્યુલેટ્સ અવર હોર્મોનલ ઇમ્બેલેન્સ. એટલે ત્રીજું ઇમ્બેલેન્સની વાત છે, પહેલું ગ્લુકોઝ, બીજું માઇક્રોબાયોટા અને ત્રીજું હોર્મોનલ ઇમ્બેલેન્સ. એટલે હવે સાહેબ આપણને હોર્મોનલ ઇમ્બેલેન્સ અને જે તમારો પ્રશ્ન છે કે પાંચ મિલેટ ના ફાયદાઓ શું છે અને કેવી રીતે કામ કરે, એવી રીતે સાહેબ એક એક વસ્તુને સમજાવશે. આ સિવાય કોઈ પણ પ્રશ્ન હોય તો આપણે વચ્ચે નહીં પૂછીએ, ક્વેશ્ચન આન્સર સેશનમાં ડોક્ટર ખદરવલી પાસે જ જવાબ લેશું. આપણે ભલે હિન્દીમાં બોલે, પણ આજે એનો સંપૂર્ણ સમય આપણે લેવાનો છે. એટલે તમારા ક્વેશ્ચન અમારી પાસે આવી ગયેલા છે, એ ક્વેશ્ચનના જવાબ આપણે લેશું. પછી કેન્સર હોય, થાઇરોઇડ હોય, ડાયાબિટીસ હોય, બ્લડ પ્રેશર હોય, એસએલઈ હોય, ઓટોઇમ્યુન ડિસઓર્ડર્સ હોય, જે પણ હોય એના જવાબ આપણે છેલ્લે લેશું. ખેતીની વાત પણ સાહેબ કરશે, એટલે સાહેબને હું રિક્વેસ્ટ કરીશ વધારે સમય ન લેતા, હોર્મોનલ ઇમ્બેલેન્સ અને પાંચેય મિલેટ્સનું આપણા ખોરાકમાં શું શું ફાયદો છે એ આપણે સાહેબ વાત કરશે. થેન્ક યુ વેરી મચ સર. हार्मोन क्या होता है?
हमारा शरीर के अंदर हम पहले पहले माँ का गर्भ में पैदा होता हुआ बच्चा बच्ची, वहां से शुरू होता है हार्मोन का डांस। ये बच्चा है बच्ची है, वहां से शुरू होता है हार्मोन। तो उसमें फीमेल हार्मोन मेल हार्मोन होता है। टेस्टोस्टेरोन को मेल हार्मोन कहते हैं, एस्ट्रोजन फीमेल हार्मोन। उसका बैलेंस डिसाइड करता है आप वुमेन हो या मैन। तो ये ज्यादा हुआ टेस्टोस्टेरोन आप मेल बन जाते हो, कम होता है आप फीमेल। दैट इज एस्ट्रोजन टू टेस्टोस्टेरोन रेशियो डिसाइड्स व्हेदर यू आर फीमेल और मेल। बस इतना। और उस उसके साथ साथ आपका और बहुत सारा हार्मोन्स है, हार्मोन्स आर देयर कॉम्प्लेक्स ग्रोथ हार्मोन फॉलिकुलर हार्मोन। प्रोटीन हार्मोन्स स्टेरॉइडल हार्मोन्स बहुत बहुत सूक्ष्म प्रमाणीय होता है। प्रमाण तो बहुत सूक्ष्म है, लेकिन ये हमारा शरीर के अंदर बहुत सारा ढेर सारा बायोकेमिकल रिएक्शन जीव रासायनिक प्रक्रियाओं को हथौटी में नियंत्रण करने में, कहाँ ज्यादा करना है क्या कम करना है, कहाँ हमको ग्लूकोज का जरूरत ज्यादा है वहां ग्लूकोज को भेजने के लिए, ऐसा बहुत सारा काम को नियंत्रण करने वाला ये हार्मोन का बैलेंस हर क्षण को हम हमारा शरीर में निभाते रहना है। उस काम का भी और एक सुंदर अद्भुत प्रसाद सूर्य भगवान का है। सूर्य भगवान ने आपका रोशनी सस्य जगत में डालने से हमको ग्लूकोज पैदा। हम सूर्य को सीधा से साधा नहीं देखना, यू कुड नो वन शुड सी सन बिकॉज आवर आईज हमारा आंख को भगवान ऐसा रचना किया है कि हम एनी ओरिजिन ऑफ लाइट को नहीं देख सकते। आवर आईज आर डिजाइन टू सी ओनली रिफ्लेक्टेड लाइट। इसीलिए आपको चंद्रमा को इतने घंटे तक देखने के बाद भी आपको कुछ भी नहीं होता। वही से वही आप एक ट्यूबलाइट फॉरगेट अबाउट सन, ट्यूबलाइट को लुक 5 मिनट देखो, अफ्टरवर्ड्स योर आई साइट विल गो बैक। Our rods and cones वहां क्या बिठाया हुआ है वो हमारा सूर्योदय का सूर्य वो काषाय रंग किरण को 7 मिनट होता है। दिगंत में सूर्य भगवान ऊपर आता है, सूर्य भगवान तो ऊपर नहीं आता है वहां वहां रहता है, हम घुमा रहे हैं हमारे पृथ्वी घूमता रहता है। सो इसीलिए हमको लगता है कि सूर्य भगवान उदय हो रहा है, तो हम ऐसा हमको घुमाने से वो ऐसा दिखता है हमको, तो सूर्य भगवान दिगंत में उदय हो रहा है। सो वो उदय होने के पहले सूर्य का वो प्रभोदय होता है, वो प्रभास
heat, that light, before the sunrise, you see one wonderful thing. उसके बाद हमको उषोदय होता है, उसके बाद अरुणोदय होता है, उसके बाद सूर्योदय होता है. सो बिटवीन दट अरुणोदय हमारा पुराणों में वो तो सारथी बोलते हैं, सूर्य भगवान का एक सब अश्व का रथ चल रहा है, वो तो घूम रहा है, सब वो सारथी है अरुण. ये अरुण कौन है मालूम है? इस फेलो इज ब्रदर ऑफ गरुड. So because he is with the sun all the time, he is red. So when the sun first comes, first you see the Arunodaya, Ushodaya ke baad. So then the real sunlight and all that. So it becomes orange. So actually we can only see that orange light. And the whole thing happens 7 minutes. So you can see the sun every day. 7 minutes when he is coming up. Suryoday ka samay mein aur digant mein doobne ka samay. Astamay. Oh sir. That you can see the sun and nothing happens. And sab log TV pe baith ke bolte hain, oh aapko grahan mein surya ko dekhna hai, grahan pe bhi nahi dekhna hai, kabhi bhi nahi dekhna. No one should see sun directly. Because our eyes are not designed. In fact, that is our source of many diseases. Because we are disturbing the rods and cones through which we our nervous system is disturbed. And when you see the Surya Bhagavan ka kashaya rang, that particular energy bandwidth milte hai, wo hamara corticosteroids ko de, hormonal, steroidal hormones ko corticosteroids. वो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल का, वीर्य कल का, सब का नियंत्रण करने वाला ये सुपरवाइजर जैसा केमिकल्स है, बहुत बहुत सूक्ष्म प्रमाण में सुपरवाइजर. इवन इफ यू आर बिल्डिंग ए बिग अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स, 3-4 लोग होते हैं बस इतना है, अब सब कुछ काम करने वाला है ना. सो ऐसा ही हार्मोन बहुत बहुत छोटा पिकोग्राम लेवल्स में होता है, मिलीग्राम, माइक्रोग्राम, नैनोग्राम, पिकोग्राम, थाउजेंड थाउजेंड टाइम्स लेस. उतना कम में ये सबका सब काम चलाने में ये कामयाब होता है. सो दैट मींस यू कैन नॉट हैव हार्मोन्स टैबलेट खाके हम हार्मोन कर सकते. 1 milligram इज लाइक 1000 tons डंपिंग ऑन योर सेल. मालूम रहे मैं क्या बात कर. So that steroidal balance आप कर सकते हैं जब आप सूर्योदय का समय में उस किरणों को आपका आंख में डालें और वो हीट, that particular bandwidth which generates heat on your skin also turns cholesterol into vitamin D. How? आपका नींद का रात दिन का क्लॉक और सर्केडियन साइकिल टाइम, हमको टाइम कैसा मालूम होता है अंदर हर जीव को, वही कुछ बायोकेमिकल रिएक्शंस का निर्धारित रूप में नियंत्रण करने वाला काम भी एक सूर्य भगवान का ये महा अद्भुत किरण काम करता है. इसीलिए हमारा पूर्वजों ने हमको क्या सीखा? सूर्य नमस्कार. सूर्य नमस्कार. और सूर्य नमस्कार करने का मतलब यही है कि आपका खून एक किरण का पदार्पण हमारा पृथ्वी पे होने के पहले आपका खून सही तरह से आपका अंदर संचार करे. तो एक फ्यू स्टेप्स ऑफ लाइक दिस खून को सही ढंग से संचलित करने का अद्भुत व्यायाम है.
अब इसके साथ साथ सूर्य नमस्कार तो आप वो दिगंत दिखना है ना, तो दिगंत के ऊपर आने के वक्त ही हमको आकाशाय रंग दिखता है। सो आप अपार्टमेंट के अंदर बैठ के सूर्य नमस्कार नहीं कर सकते, बट आजकल तो हमारा योगा टीचर्स जूम मीटिंग में एसी रूम में सूर्य नमस्कार सिखा रहे है ना। दिस इज द ट्रेजेडी ऑफ बिजनेस, वी लूज फोकस, व्हाट इज टू बी डन, व्हाई आर वी डूइंग, सबका सब ऊपर चल रहा है। Here it is important that the yoga teacher is teaching Surya Namaskar for a fellow who is in Minnesota sitting in Mysore. Our Mysore to yoga kendra hai. Har gali gali mein yoga teachers chal rahe hain. It has become business. So you want to do Surya Namaskar, that 7 minutes only the Surya Namaskar. I'm to 108 Surya Namaskar, we are lagade competition. So Surya Namaskar karne se aapko itna mil jata hai swasthya ke andaaz mein. So ye hormonal balance karne ke liye aapko wo sahi pehla kadam uthana hai. So kitne log aap subah uth ke एक काशाय रखते, इसीलिए वो काशाय का सब हमारा साधु संतो एंड दैट इज एक्चुअली आल्सो अनदर वे ऑफ टेलिंग यू द ट्रांसिएंसी ऑफ दिस होल एग्जिस्टेंस। दिस कलर इंडिकेट्स दैट यू आर ट्रांसिएंट, यू कम एंड गो, यू मिक्स, दैट्स द योगा काल बोलते हैं, दैट पर्टिकुलर सेवन। दिस इज सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ योगा, डार्कनेस टू लाइट, लाइट टू डार्कनेस। सो विभिन्न अंशों को जोड़ना ही है योगा, एंड दिस इज द सिंबल ऑफ योगा, एंड दैट्स व्हाई स्वामी जी इज वेयर दिस। आई डोंट नो हाउ मेनी स्वामी जी नो दैट दे आर वेयरिंग दिस बिकॉज ऑफ द सिंबल। इट इज टू रिप्रेजेंट द ट्रांसिएंट, इज देयर एनी ट्रांसिएंट थिंग इन दिस यूनिवर्सल ड्रामा, इट इज दैट ऑरेंज कलर। सो इतना बहुत अद्भुत संदेश हमको हमारा सनातन धर्म से मिलता है, नॉट जस्ट मिलता है तो इतना अद्भुत वैज्ञानिकता है इसमें, तो इसीलिए आपको हर रोज नहीं तो हफ्ते में दो बार नहीं, 15 दिन में एक बार, वो एकादशी बोलते, उपवास करते। क्यों उपवास रखने का मतलब ये है कि एकादशी का सूर्य भगवान को आप पहले उठकर निकलने से वो उपवास रखने का ये है कि आपका खून पतला बने, गाढ़ नहीं बने, मंद नहीं। तो पानी पी सकते हैं तो हम क्या रखते हैं, तो हम फल का उपवास करते हैं, जूस का उपवास करते हैं, दूध का उपवास करते हैं, और कुछ लोग एक और कदम, हम चावल नहीं खाते हैं लेकिन पोहा खाते, सब बकवास। आपको उपवास करना है, उपवास करो, नहीं तो नहीं। सो उपवास तो एकादशी से द्वादशी तक 24 आवर्स, क्या कहते हैं 24 आवर्स हिंदी में, क्या 24 घंटे आपको पानी के बिना कुछ भी नहीं, नो कैलोरीज, नो एनर्जी। सो अंदर भरा हुआ ये फैट सेल्स, सब कुछ भरा हुआ है ना, ये ग्लाइकोजन ग्लूकोज, तो हम वापस
So when you birth, this is the real flow of blood happens. So ekadashi ke suryodaya mein aap surya namaskar karne se aapka bahut sara fayda hai. So at least once in 15 days fellows you do, that's what they are telling. Hamara purvajano yahi bata rahe hain, har roz karne se bahut acha hoga, if not once a week. वही एक एक्चुअली ये रविवार रखा हुआ है, क्योंकि इट्स नॉट दैट रविवार इज डिफरेंट फ्रॉम सोमवार, बट एटलीस्ट वंस इन सेवन डेज यू डू योर सूर्य नमस्कार. बट आप सही है तो हर रोज करने में कहा जाए कुछ भी दिक्कत नहीं. एंड हमारे लिए पंचांग बना हुआ है, एक पहले एक वर्ष पहले ही रिलीज करते हैं हमारा देश में, जब आपको सूर्य उदय होता है सूर्य अस्तमय होता है, मिनट से मिनट्स डिटेल से पंचांग लिखा जाता है. और कोई देश में ये सौकर्य नहीं है, नोवेयर एल्स ऑन दिस प्लैनेट पीपल आर काउंटिंग व्हेन द सन इज कमिंग आउट व्हेन द सन इज गोइंग आउट, है ना. एंड इट इज कनेक्टेड टू योर हेल्थ. ए है अलौकिक अंश हमारा स्वास्थ्य का. वो विटामिन डी इज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल एंटीऑक्सीडेंट्स. हमारा शरीर में 108 से ज्यादा प्रक्रिया में भाग लेने वाला अद्भुत एंटीऑक्सीडेंट है, और वो इस्तेमाल होता है इम्यूनिटी का डिपार्टमेंट में, बोन का डिपार्टमेंट में, कैल्शियम का डिपार्टमेंट में. आपका बहुत सारा बीमारियां विटामिन डी सही नहीं होने से उगा सकते हैं ना. सो ये अलौकिक, ये आपका आहार से इससे उससे नहीं बनता है. जस्ट लुकिंग एट द ग्रेट सन हैपेंस विदाउट, डू यू हैव टू पे मनी. आपको टाइम नहीं मिल रहा है, आप तो 24/7 पार्टी कर रहे हैं, क्वार्टर पी लिया है, 90 पी लिया है, वीकेंड हैंगओवर है, इसलिए प्रॉब्लम्स, क्योंकि हम इस